यार क्या शादी थी, मजा आ गया। क्या फंक्शन था, मतलब लड़का लड़की इतने अच्छे लग रहे थे ना भाई, मजा आ गया। क्या कहती हो तुम, तुम्हें कैसी लगी शादी, बताओ। अरे भाई मेरी फूल कुमारी का मुंह क्यों फूला पड़ा है, कुछ तो बात हो है, बताओ बताओ भाई। अब पूरी शादी के अंदर उस हाँ? लाल साड़ी वाली लेडी को क्यों घूर रहे थे? क्या बोलूं यार से, मैं उसको बिल्कुल भी नहीं घूर रहा था, बल्कि मैं तो उसकी साड़ी को घूर रहा था। मैं सोच रहा था अगर वो साड़ी मेरी बीवी ने पहनी होती, ओए होए होए क्या लगती तुम। है? तुम हाँ, और तुम मुझ पे शक ही करती रहती हो। अरे यार, मुझसे ज्यादा अच्छी लगती ना। हाँ सही कह रहे हो तुम। मौत को छू के मुझसे अच्छी लगती। टक से वापस आ सकता हूँ।